हेलो दोस्तों, जशन हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड जो एक एलोपैथिक मेडिसिन है उसके बारे में बता रहा हूँ। ये सेट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड एक एंटी एलर्जिक टेबलेट है। मार्केट में आपको इसके बहुत से ब्रांड मिल जाएंगे। ये सेट्रिजिन की जो पैकिंग है, एक स्ट्रिप में इसकी 10 टेबलेट हैं। इसका यूज़ नाक बहना, नाक बंद, आँखों से पानी, स्किन की एलर्जी और मेडिसिन के रिएक्शन में इसका यूज़ किया जाता है। इसको जो इसकी डोज़ है वो एक गोली रात को ही यूज़ करें। अगर आप इसको दिन में यूज़ करना चाहते हैं तो अपने डॉक्टर से ज़रूर परामर्श कीजिए। इसका कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी किडनी, लीवर और हार्ट के जो पेशेंट हैं वो अपनी डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही इसका यूज़ करें। जो 67 ईयर ओल्ड जो से ज़्यादा हैं वो, या फिर प्रेगनेंसी में, या फिर जो शराब का यूज़ करते हैं वो अपनी डॉक्टर से ज़रूर परामर्श कीजिए। इसको यूज़ करने के बाद हैवी ड्राइविंग या हैवी मशीन का उपयोग ध्यान से कीजिए, क्योंकि इसको लेने के बाद जो एट ए टाइम नींद सी आने लगती है। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच।